भगवान भोले और पार्वती माँ की वंदना इसे ज़रूर जो है दोहराते रहना है हमेशा हम लोगों को इसका तर्ज इस प्रकार से है करपूर करुणा करुणावतारम संसारसारं भुजगेन्द्रहारम् सदा वसन्तं हृदियार्विन्दे भवं भवानी सहितं नममि भवं भवानी सहितं नममि कर्पूरगौरं करुणारं संसारसारं भुजगेन्द्रहरम् सदा वसन्तं हृदियर्विन्दे भवं भवानी सहितं नममि भवं भवानी सहितं नममि अर्थात् जो कपूर जैसे शुद्ध एवं श्वेत वारणी हैं जो कोरोना का अवतार है संसारिक अस्तित्व का सार है नागराज जिनका गले का हार है एक जो हमेशा के लिए रहते हैं मेरे हृदय में हमेशा हमेशा भीतर रहते हैं शिव जी और पार्वती माँ मैं आपको प्रणाम करता हूँ कोटि कोटि प्रणाम करता हूँ